Hello, dear students. Today we will discuss about ECCE. Now, first of all, we will discuss what this ECCE stands for. First of all, there is E. E means early, C stands for childhood, and one more C is there, that stands for C, means care, and there is E. E stands for education. Now, this early childhood, it is generally recognized as the age from prenatal to 6 years or even 8 years, including preschool education, that are laying pathway for future developments, that is social, emotional, cognitive, and immunological. Now, these were the four words. These four words stands for ECCE. Now, before discussing ECCE, we should know what ECC means. ECC means early childhood care and education. This early childhood, it is a period of growth and development which starts during or at the end of infancy stage and extends from 2 to 6 years of age. Why we are stressing this age? Because there are synaptic connections in the brain, and the more you will take care of this age, the more the child will be developed and nourished at this period. During these years, early child tries to understand the surrounding environment and acquires control over it, the ways and means to become part of it, and thus develops a sense of self during these formative years. During this period, the child gains attention of others by the act which have some social importance. He always tries to learn new skills and develops unique ideas during this span of life. Scientifically, nearly 90% of the total brain develops during this age. Psychologists say that this age is the plasticity age. The impression made on this age is that the child brain is known as tabula rasa, which means clean slate. So the child's mind is known as tabula rasa or blank slate, and the impressions made on mind during this period has a strong bond and influence on his career. Now, why we are giving importance to this stage? Because by providing preschool education, the socially as well as economically deprived and disadvantaged children, they can get scope for preparing themselves for formal schooling. And as such, the rate of dropouts will come down, and universalization of primary education can be possible. As you might be knowing that Article 45 of the Indian Constitution, that is guarantee free and compulsory education to the children from 6 to 14 years. But this article has been amended in 2002 that reads that India should provide free and compulsory education to all children until they complete the age of 14 years. That means it includes 0 to 6 years also. Now, what are the goals of ECCE? There are some goals, that is to universalize early childhood services to ensure children's physical, social, emotional,
and cognitive development. Second is to ensure that care, protection, and development opportunities are available to all children below 3 years. Third is to ensure integrated care, protection, and development opportunities are available to all children aged 3 to 6 years. Fourth is to provide daycare and creche facilities to parents in rural and urban areas. Now, these were the goals of ECCE. Now, for achieving these goals, what are the objectives of ECCE, means early childhood care and education? Number one is the above goals will be achieved through following objectives. Number one is, that is to universalize ICDS to cover all children below 6 years with specific attention to those who are malnourished and undernourished and those who have not been fully vaccinated with special focus on the girl child. Aapne dekha hoga, hum शहरों में बच्चों को क्रेश एजुकेशन देते हैं, नर्सरी एजुकेशन देते हैं, प्राइवेट स्कूल्स में नर्सरी एजुकेशन देते हैं, लेकिन गांवों में, दूर दराज इलाकों में अभी भी ऐसे एरियाज़ है जहां बच्चे को दो वक्त की रोटी नहीं मिलती है, वो मेल नर्श होता है, अंडर वेट होता है, अंडर नर्श. सो गवर्नमेंट ने ICDS में एक ऐसी स्कीम निकाली है जहाँ इस बच्चे को सिर्फ प्री नॉन फॉर्मल प्री स्कूल एजुकेशन नहीं देंगे बल्कि 6 सर्विसेज देंगे. सो ये हमारा एक ऑब्जेक्टिव है, क्या, टू यूनिवर्सलाइज ICDS टू कवर ऑल चिल्ड्रन बिलो 6 ईयर्स विद स्पेसिफिक अटेंशन टू दोज हु आर मेल नर्स्ड एंड अंडर नर्स्ड एंड दोज हु हैव नॉट बीन फुली वैक्सीनेटेड with special focus on the girl child. Next is to address the health, nutrition, survival, and learning and stimulation needs of children below 3 years by providing targeted services to them. So ICDS should cover all the children who are below 6 years of age, and they should provide all these services to these children's regarding their supplementary nutrition, regarding their health checkup, regarding their education. And third objective is to address the health, nutrition, and developmental needs, including every child learning opportunities to the 3 to 6 years age group of children by enhancing the scope, quality, and outreach of ECCD services. Means early childhood care and development services. The child should be developed also. Next is, that is to achieve 100% registrations of births, deaths, marriages, and pregnancies by 2020. So these were the objectives in journal. But today we will also discuss the objectives of ICDS. Number one is to improve the nutritional and health status of children. Second is to lay the foundations for proper social, psychological, physical development of child. Then third is to reduce mortality, morbidity, malnutrition, and school dropouts. Next is to achieve effective coordination and its implementation to promote child development. Means, agar ab hum ICDS ke zariye ye services bache ko de rahe hain, yani ki supplementary nutrition de rahe hain, non-formal preschool education de rahe hain, health checkup de rahe hain, immunization de rahe hain, तो साथ साथ में हमें बाकी जो सर्विसेज है, बाकी डिपार्टमेंट्स हैं, उनके साथ कोऑर्डिनेशन रखना है. हमें हेल्थ वालों के साथ कोऑर्डिनेशन रखना है, ICDS जो इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम है
उनको हेल्थ वालों के साथ कोऑर्डिनेशन रखना है, उनको प्राइमरी स्कूल वालों के साथ कोऑर्डिनेशन रखना है, क्योंकि जो बच्चे को सर्विसेज दी जा रही है हेल्थ से रिलेटेड भी दे रही है, तो हेल्थ वालों के साथ कोऑर्डिनेशन रखना है, स्कूल वालों स्कूल एजुकेशन दे रहे हैं तो उनको प्राइमरी स्कूल वालों के साथ भी, तो इनको हर एक डिपार्टमेंट के साथ तालमेल रखना है ताकि हमें सक्सेस मिले। इसीलिए कहते हैं टू अचीव इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन एंड इट्स इम्प्लीमेंटेशन टू प्रमोट चाइल्ड डेवलपमेंट। नेक्स्ट इज टू एनहेंस द कैपेबिलिटी ऑफ मदर्स टू लुक आफ्टर द न्यूट्रिशनल एंड हेल्थ नीड्स ऑफ द चाइल्ड थ्रू प्रॉपर न्यूट्रिशन एंड हेल्थ एजुकेशन। हमें माओं को बेदार करना है कि भाई आप बच्चे के न्यूट्रिशन का हेल्थ का खास ख्याल रखें, क्योंकि बच्चे को एक तरह की ग़िज़ा नहीं देनी है, उसमें प्रोटीन भी होना चाहिए, कैल्शियम भी होना चाहिए, वाइटामिन भी होना चाहिए, मिनरल्स। आप इस तरह से बच्चे को न्यूट्रिशन दो जिसमें उसको मिली जुली जो न्यूट्रिटिव वैल्यू उसमें हो। नेक्स्ट इज नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द बेनिफिशरीज। इफ वी आर प्रोवाइडिंग दीज सर्विसेज थ्रू ICDS, मीन्स ICDS इज गिविंग 6 सर्विसेज, that is supplementary nutrition, health checkup, immunization, non formal preschool education and nutrition and health services to 15 to 45 years of women, they are getting these services. If they are providing this kind of services, now who are our beneficiaries? Number one, the beneficiaries in ICDS schemes are pregnant and nursing mothers, then women from 15 to 45 years. Why 15 to 45 years? Because 15 years girls, they are adolescents, so they should have also the knowledge about their nutrition, about their diet. Jab wo log, wo adolescents umar mein hi balanced diet khayenge, balanced rahenge, means unki development balance rahegi, tab jaake wo future mein ek सक्सेसफुल वुमन बन सकती है। देन नेक्स्ट इज चिल्ड्रन अप टू 6 ईयर्स ऑफ एज, मीन्स अब जब वो बच्चे 3 साल के हो गए, 3 to 6 ईयर्स वी आर प्रोवाइडिंग देम नॉन फॉर्मल प्री स्कूल एजुकेशन इन ICDS। सो दीज वर द बेनिफिशरीज। नाउ सर्विसेज ऑफ ICDS आर, आई हैव ऑलरेडी डिस्कस, दैट इज supplementary nutrition. Supplementary nutrition is given to nursing mothers, to pregnant women, and 0 or 3 to 6 years of children. Jo 0 to 3 years hai, unko hum nutrition directly to nahi de sakte hain, lekin hum 3 se 6 saal wale bacche ko hum non formal education de sakte hain, lekin 1 to 3 years mein thoda sa hum न्यूट्रिशन अगर उसका माँ को देंगे तो उसका सूप वूप हम बच्चे को दे सकते हैं। देन इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन हम बच्चे को भी देते हैं और प्रेग्नेंट वूमन को भी देते हैं। बच्चे को देते हैं फॉर एग्जांपल BCG, DPT, बूस्टर डोजेस, यानी कि जब पैदा हो गया, पैदा होने से 1.5 महीने तक BCG वैक्सीन देते हैं, फिर DPT, पोलियो बूस्टर डोजेस वगैरह, ये सारे इम्यूनाइजेशन के जितने भी शेड्यूल्स हैं ये हम बच्चे को देते हैं। देन TT डोजेस, TT फर्स्ट एंड सेकंड डोजेस टू प्रेग्नेंट वूमेंस। हेल्थ चेकअप, अगर कोई औरत जो है प्रेग्नेंट है, अगर उसको कुछ खतरनाक डिजीज़ है या एट रिस्क है तो हम उसको रेफरल सर्विसेज देते हैं। देन न्यूट्रिशन एंड हेल्थ एजुकेशन टू दोज हु बिलोंग टू दिस एज ग्रुप 15 to 45 ईयर्स, यानी कि आंगनवाड़ी वर्कर हफ्ते में एक बार औरतों को बुलाकर, लड़कियों को, एडोलसेंट लड़कियों को बुलाकर, किसी एक्सपर्ट को बुलाकर जो न्यूट्रिशन से मुतल्लिक उनको कुछ जानकारी दे। देन लास्ट इज नॉन फॉर्मल प्री स्कूल एजुकेशन, यानी कि जो बच्चा 0 to 3 ईयर्स है और 3 to 6 ईयर्स में एज ग्रुप में आने वाला है उसके लिए नॉन फॉर्मल प्री स्कूल एजुकेशन। नाउ डिलीवरी ऑफ सर्विसेज, यानी कि जो मैंने पहले ही आपको कहा ये सर्विसेज
जो ये सेक्स सर्विसेज है ये हमें किस किस ग्रुप को देना है, दैट इज़ प्रेग्नेंट एंड नर्सिंग मदर्स, हेल्थ चेकअप, इम्यूनाइजेशन, SNP, NHE, न्यूट्रिशन एंड हेल्थ एजुकेशन एंड वुमन 15 to 45 ईयर्स ऑफ एज ग्रुप, इनको हम न्यूट्रिशन एंड हेल्थ एजुकेशन देंगे। देन NFE मीन्स नॉन फॉर्मल प्री स्कूल एजुकेशन। नाउ डिलीवरी ऑफ सर्विसेज, जो बच्चे 0 से 3 साल के हैं इनको किस किस्म की सर्विस, वो तो हमने एकदम कहा कि सर्विसेज कौन कौन है, अब यहाँ पे हम डिफ्रेंशिएट करें कि कौन सी सर्विस किसके लिए हम दे रहे हैं। नंबर वन इज़ जो 0 to 3 ईयर्स बच्चे हैं उनको हम हेल्थ चेकअप देंगे, इम्यूनाइजेशन देंगे, SNP मीन्स न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन, घर के अलावा जो घर में इसने खाया होगा उससे अलावा इस आंगनवाड़ी सेंटर में इसको थोड़ा सा जो न्यूट्रिशन मिल रहा है, चाहे न्यूट्री मिल रही है, चने की दाल मिल रही है, जो भी आंगनवाड़ी में मीनू बना है मीनू के हिसाब से जो इसको मिल रहा है वो ये ले रहा है, दैट इज़ सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन। देन रेफरल सर्विसेज, हो सकता है इस बच्चे में हर महीने इसका जो ग्रोथ चार्ट जो है अच्छी तरह इसको क्यूमुलेटिव जो ग्रोथ चार्ट में हम देखते हैं कि अगर इसका वज़न बढ़ता है तो ठीक है, अगर कहीं घटता है किसी महीने फिर चढ़ता है फिर घटता है तो हम उसको रेफर करते हैं, ठीक है। सो देन चिल्ड्रन 3 to 6 ईयर्स, चिल्ड्रन 3 to 6 ईयर्स उन्हें हम कौन कौन सी सर्विसेज देते हैं, दैट इज़ सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन, इम्यूनाइजेशन, हेल्थ चेकअप, रेफरल सर्विसेज एंड नॉन फॉर्मल प्री स्कूल एजुकेशन। नाउ दीज वर द सर्विसेज, बट देयर आर सम प्रॉब्लम्स ऑफ प्री स्कूल एजुकेशन। व्हाट आर दोज प्रॉब्लम्स, दैट इज इनकॉम्पिटेंट एंड दोज हु डू नॉट पोजेस नर्सरी ट्रेनिंग दे आर टीचिंग इन द अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। यू माइट बी नोइंग दैट दिस ECCE प्रोवाइडिंग दिस नर्सरी ट्रेनिंग टू अ चाइल्ड, इट इज़ नॉट एवरीबडीज कप ऑफ टी। हम किसी में थोड़ी सी एजुकेशन देखते हैं तो हम उसको कहते हैं भाई आप छोटे बच्चे को पढ़ाओ। छोटे बच्चे को पढ़ाना बहुत मुश्किल है, ये सोचिए कि ये छोटा बच्चा ये फैक्ट्री में बनने जा रहा है। सो इसको एजुकेशन उस ढंग से मिलनी चाहिए जो इसके नीड को फुलफिल करे, जो इसको अकॉर्डिंग टू द हिज साइकोलॉजी हो, अकॉर्डिंग टू हिज फिजियोलॉजी हो। सो टीचर को इन चीज़ों का ख्याल रखना होता है। सेकंड इज द टीचर्स टीचिंग इन अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, दे आर लो सैलरी पेड। अब अगर कुछ ट्रेन टीचर्स है लेकिन बदनसीबी से हम उनको अच्छी सैलरी नहीं देते हैं जिससे उनका इंटरेस्ट बना नहीं रहता है और वो डिसइंटरेस्टेड हो जाते हैं। नेक्स्ट इज हाई टीचर पीपल रेशियो, चूँकि छोटे बच्चे को इंडिविजुअल अटेंशन देना होता है, पूरा दिन लगता है एक बच्चे को एक वर्ड सिखाने में, जब इसी टीचर के पास एक के बजाय 40 होगा तो कैसे वो 40 बच्चों को इंडिविजुअल अटेंशन दे सकता है। This is the problem in our country. Next is prevalence of uncongenial environmental conditions in early childhood care and educational institutions. We don't have congenial atmosphere in our educational institutions. हमें वहाँ वहाँ इन educational institutions है, ये nursery education हम वहाँ वहाँ provide कर रहे हैं या crèches हमने वहाँ रखे जो बच्चे के लिए सही नहीं है, जहाँ fresh light नहीं है, sunlight नहीं है, space नहीं है, बच्चे के लिए space चाहिए, उसको खेलना है, उसको physical development करानी है, उसको emotional development करानी है, उसको nature walk के लिए लेना है, उसको सोशल डेवलपमेंट करानी है, उसकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट करानी है, उसे गार्डन में उसको कहना है कि भाई आप ये चीज़ें ढूंढिए, पिकअप करिए, फिर आप अंदर लाइए रूम में, फिर दिखा दीजिए आपने क्या क्या, किसने एक एक लाया, किसने दो दो, यानी कि उसको प्ले वे में उसके ये पांचों डेवलपमेंट्स कराने, तो उसके लिए स्पेस होना चाहिए, उसके लिए फ्रेश, उसके लिए सनलाइट होनी चाहिए, उसके लिए लाइटिंग का अरेंजमेंट होना चाहिए,
वेंटिलेशन होना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से ये सब चीज़ें वहाँ नहीं होती है। बहुत छोटी सी जगह या स्लम एरिया में जहाँ कंजीनियल एटमॉस्फेयर नहीं है, वहाँ पर हमने ये क्रशेस रख दी है जो कि बच्चे के लिए सही नहीं है। देन पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ प्री स्कूल्स एंड नो और लेस सर्विस गारंटी टू प्री स्कूल टीचर्स। अब अगर कोई ट्रेन टीचर्स या ट्रेनिंग लेती है 2 साल की या डिप्लोमा करती है, लेकिन बदकिस्मती से फिर उसको मार्केट वैल्यू नहीं मिलता है, ट्रेंड है लेकिन जॉब नहीं मिलता, कोई गारंटी नहीं होती है। नेक्स्ट प्रॉब्लम इज नो फाइनेंशियल असिस्टेंस फ्रॉम द स्टेट और सेंटर। कोई फाइनेंशियल असिस्टेंट नहीं मिलता है स्टेट से, इन अगर एनजीओस के ज़रिए या कहीं से भी ये क्रश हमने स्टार्ट की है तो स्टेट या सेंटर से कोई भी फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं मिलता। नेक्स्ट प्रॉब्लम इज दैट अनट्रेन टीचर्स हैव लैक ऑफ नॉलेज इन अंडरस्टैंडिंग अबाउट चिल्ड्रन डेवलपमेंटल पैटर्न्स। अनट्रेन टीचर्स जो छोटे बच्चे को सिखाती है, जब बच्चे को नहीं आता तो वो पीटती है बच्चे को, उस पीटने से, उस पनिशमेंट से उसकी जो क्रिएटिविटी है, जो बाकी डेवलपमेंट्स, वो रुक जाती है। ये एक रुकावट पैदा करती है क्योंकि वो अनट्रेन है, उन्हें नहीं पता है बच्चे की साइकोलॉजी को देकर, बच्चे की फिजियोलॉजिकल को देकर, बच्चे की इकोनॉमिक कंडीशन को देकर हमें एजुकेशन देना होता। तो ये भी एक प्रॉब्लम हमें ECC यानी कि अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन में पढ़ाने में आती है। नेक्स्ट इज नर्सरी स्कूल्स चार्जेस हाई फीस। अब अगर बाकी पेरेंट्स, जो गरीब पेरेंट्स भी क्रशेस में अपने बच्चों को अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन देना चाहते हैं, यानी कि प्री स्कूल्स में एडमिशन लेते हैं अपने बच्चे के लिए, लेकिन वो जो प्राइवेट स्कूल्स है वो हाई फीस चार्ज करते हैं, तो वो भी एक प्रॉब्लम हो जाती है ए नॉन फॉर्मल प्री स्कूल एजुकेशन में, और हम बच्चे को वो प्री स्कूल एजुकेशन नहीं दे पाते हैं। नेक्स्ट इज वेरी फ्यू चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन इंस्टीट्यूशन आर रनिंग इन रूरल एरियाज। रूरल एरियाज में एक और मुसीबत है कि वहाँ बहुत कम नर्सरी स्कूल्स या क्रेशेस है। देन नो कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट का भी कोई कंट्रोल नहीं है कि क्या ये क्रश जो है यहाँ चल रहा है ये सही है, इसमें वो एक्टिविटीज़ हो रहे हैं जो बच्चे के लिए सही है। देन लैक ऑफ टीचिंग मटीरियल, वहाँ टीचिंग मटीरियल भी नहीं होता है क्योंकि बच्चे को हमें लर्निंग बाई डूइंग सिखाना है, बच्चे को हमें फॉर्मल एजुकेशन नॉन फॉर्मल वे में देना है। सो नॉन फॉर्मल के लिए हमें मटीरियल लगता है, मगर मटीरियल भी नहीं वहाँ होता है। देन लैक ऑफ रिक्रिएशनल मटीरियल, बच्चा जो है बच्चे के लिए रिक्रिएशनल मटीरियल होना ही होना चाहिए, उसी के ज़रिए वो सीखता है, लेकिन बदनसीबी से वहाँ वो मटीरियल भी नहीं होता है, जो एक और रुकावट बनती है। नाउ लुकिंग अहेड, नंबर वन इज अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन प्रोग्राम्स शुड बी नॉन फॉर्मल बिकॉज इट इज़ नॉट द स्टेज ऑफ रीडिंग राइटिंग एंड काउंटिंग, इट इज़ द स्टेज ऑफ प्लेइंग। What we have to see, we have to provide non-formal preschool education to these children, but 3 hours should be discarded. That means reading, writing, arithmetic should not be there. We have to teach him through play way. That is just, I will give you example. For example, I am just teaching a child how to learn counting. So I will just recite 2 lines, that is ek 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 naak hamari ek, do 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 aankhe hamare do, teen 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 aato ke pahiye teen, char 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 bus ke tire char, paanch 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 ungliyan hain paanch. So for this activity I have to use teaching aids also, because that when a child will see it, when he will keep it in his mind, and this music, why he is interested in listening through music, there is a logic behind it. कहते हैं अमेरिका में एक रिसर्च हुई थी, एक औरत ने एक बच्चे को जन्म दिया, तो डॉक्टर्स ने देखा
वो बच्चा पैदा होने के बाद लगातार रोता रहा, लगातार रोता रहा। उसको टेस्ट हो गए, बच्चा नॉर्मल निकल रहा, लेकिन वो रोता रहा। क्यों वो रोता रहा? टेस्ट हो गए तो टेस्ट दिखा रहे हैं बच्चे नॉर्मल है, लेकिन वो रोता रहा। फिर एक्सीडेंटली माँ उस बच्चे को अपने चेस्ट के नज़दीक लेती है। जब उसे अपने चेस्ट के नज़दीक लेती है एक्सीडेंटली, तो देखती है 2 सेकंड के लिए बच्चा चुप होता है, लेकिन फिर जब वो उसको प्राइम में छोड़ती है, वो बच्चा फिर से रोने लगता है। फिर वो दूसरी बार फिर वो उस बच्चे को जूं ही अपने एक्सीडेंटली अपने चेस्ट के पास ले जाती है, तो बच्चा चुप होता है। तो डॉक्टर ने नोटिस किया, उन्होंने उस औरत को कहा, आप प्लीज़ ज़रा इस बच्चे को फिर से ऐसे ही अपने लैब पर रखिए। तो देखा गया, जब उस औरत ने 3 मिनट के लिए, फिर 4 मिनट के लिए लैब में रखा, तो बच्चा जब वो लैब में रख रही थी तब बच्चा चुप कर रहा था, लेकिन जब उसको प्राइम में रख रही थी वो रो रहा था। तो रिसर्च दिखाता है कि बच्चा जो है 9 महीने माँ के पेट में होता है, जहाँ वो एक धड़कन की आवाज़ सुनता है, धक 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 धक। यही वजह है कि माँ, बच्चे ने माँ के पेट से ही म्यूज़िक सुना होता है। अब चूँकि ये छोटा है, इसको एजुकेशन देना है, इसमें फॉर्मल एजुकेशन, वो फॉर्मल एजुकेशन हमें नॉन फॉर्मल में, प्ले वे में, म्यूज़िक में, या फॉर एग्जांपल हम बच्चे को हमें थोड़ी सी कुछ लाइनें गा के सुनाएंगे, वो गाना नहीं है, वो एक्चुअली बच्चे को रिक्रिएशन वे में, उसके मूड के मुताबिक, उसके नीड के मुताबिक, उसके इंटरेस्ट के मुताबिक, जैसे इन द मॉर्निंग, इन द मॉर्निंग, इन द मॉर्निंग वन शाइन डे, in the morning, in the morning, one shine day. So, अगर बच्चा ये 2 लाइनें सुनता है, वो भी यही रिसाइट करता है, धीरे धीरे उसको समझ आता मैं क्या कह रहा हूँ। फिर हम उसको कह सकते हैं, इन द मॉर्निंग हम ब्रश करते हैं, वो एक लाइन एक दिन सिखा सकते हैं, दूसरे दिन हम उसको सिखाएंगे इन द मॉर्निंग हम ब्रेकफास्ट करते, या फिर ऐसे ही इसमें हम एक एक लाइन ऐड करते जाएंगे जो उसके बिहेवियर में ऐड होगी, और धीरे धीरे उसमें लैंग्वेज डेवलपमेंट होगी। जैसे इन द मॉर्निंग, इन द मॉर्निंग वन शाइन डे, आई बाउंस माय बॉल इन द मॉर्निंग, इन द मॉर्निंग, इन द मॉर्निंग। जब बच्चा ये राइम सुनेगा, वो धीरे धीरे इंटरेस्टेड होगा, वो धीरे धीरे सीखने की तरफ आ जाएगा, कि जो भी हम फिर उसको सिखाएंगे उसको इंटरेस्ट क्रिएट होगा। अच्छा जी, देन नेक्स्ट इज प्री स्कूल टीचर्स, दे नीड टू एक्वायर नॉलेज ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट। टीचर्स शुड हैव द नॉलेज ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट। नो टू इंडिविजुअल्स आर अलाइक, और नो टू इंडिविजुअल्स आर कार्बन कॉपी ऑफ ईच अदर। दे डिफर फिजिकली, मेंटली, सोशली, इमोशनली, सो दे शुड बी ट्रीटेड इन दैट वे। नेक्स्ट इज चिल्ड्रन लर्न थ्रू प्ले। गिव एज मेनी एक्सपीरियंस टू चिल्ड्रन एज पॉसिबल। नेक्स्ट इज इंक्रीज चिल्ड्रन बाय आंसरिंग देयर क्वेश्चंस ऑनेस्टली। इफ डोंट नो द आंसर, टेल देम सो। फॉर एग्जाम्पल, A child is asking you a question. अगर आपको पता है तो सही से बोल दीजिए, अगर नहीं पता तो सीधे कहिए। कभी बच्चे के सामने गलत तरीके से आप पेश ना आइए। आपको नहीं पता है, जवाब नहीं पता है तो आप ट्विस्ट करते हो, तो बच्चे में ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट डेवलप होता है। बच्चे को सही तरीके से बोलो, क्योंकि बच्चे को ये जो एनवायरनमेंट मिल रहा है, ये इसको फ्यूचर में काम आएगा, फ्यूचर में इसकी पर्सनैलिटी इसी ढंग से शेप होती है। सो कभी भी बच्चे को गलत या नेगेटिव तरीके से पेश नहीं आइए। जो आता है आपको, जो सही अगर है, जो भी सवाल वो पूछता है, क्वेश्चन कर रहा है, उसको सही ढंग से आप जवाब दीजिए। देन इफेक्टिव प्रोग्राम्स शुड बी डेवलप्ड फॉर चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स। अब इन ECC बच्चों के साथ और भी बच्चे होते हैं इसी एज ग्रुप के, जो जिनके स्पेशल नीड्स हैं, वो भी इस ग्रुप में आते हैं, लेकिन हमें उनको अलग से पेश नहीं आना है। उनकी प्रॉब्लम जो है फिजिक में है, मगर दिमाग में नहीं है प्रॉब्लम। एवरी चाइल्ड इज प्रीमियरली एन इंडिविजुअल एंड ही शुड बी ट्रीटेड एज सच। डोंट कंपेयर चिल्ड्रन।
कभी हमें ये नहीं कहना चाहिए कि ये बच्चा बड़ा तेज़ है ये नहीं, अगर ये फिजिकली तेज़ है वो बच्चा मेंटली तेज़ है, अगर ये बच्चा इसमें क्रिएटिविटी है और वो जो है उसका कोई और टेम्पर में किसी और फील्ड में तेज़ है. सो वी शुड नेवर कंपेयर टू चिल्ड्रंस. नेक्स्ट इज चाइल्ड लर्न बेटर थ्रू एक्सपीरियंसेस. सो अ चाइल्ड्स एफर्ट शुड बी रिवार्डेड. वी शुड ऑलवेज इंक्रीज अ चाइल्ड बाई प्रेजिंग वर्ड्स, एप्रिशिएट हिम. कभी भी बच्चे ने मामूली सा कोई अच्छा काम किया उसको प्रेज करो, इनक्रेज करो. वो इनक्रेजमेंट उसके लिए एक पेट्रोल होता है, एक नरिशमेंट होता है. जितना आप उसको इनक्रेज करोगे उतना उतना वो आगे जाएगा. जितना आप उसको इनक्रेजमेंट या एप्रिसिएशन वर्ड्स के बदले नेगेटिव वर्ड्स यूज़ करोगे उतनी उसकी क्रिएटिविटी में रुकावट आ जाएगी और हमेशा के लिए उसकी क्रिएटिविटी या इंटेलिजेंस ख़त्म हो सकती है. Don't punish a child. It hinders both curiosity and creativity. You might be knowing that curiosity compelled a man to know it. A child, he may ask you a number of questions, but you should be in a position to reply them. Kabhi aap thake hare hote ho, ya aapko boss ne daanta hota hai agar aap job karte ho, ya kisi aur fir, lekin aapko bacche ke liye hamesha 24 ghante ready rehna hai. क्योंकि उसकी क्यूरियोसिटी उसको सताती, वो जानना चाहता. सो हमें उसे पनिशमेंट नहीं देना है, हमें क्या करना है, हमें उसके जितने भी उसके क्वेश्चंस हैं उनको रिप्लाई करना है. ठीक है, हमें कभी भी बच्चे को कोई भी गलती की हो हमने उसके लिए उसको पनिशमेंट कभी भी नहीं देना है, बल्कि वी कैन यूज़ आवर गेस्चर्स फॉर दैट, बट वी शुड नेवर पनिश अ चाइल्ड. नेक्स्ट इज चाइल्ड इज़ लीडर बाई बर्थ, हिज लीडरशिप एबिलिटी शुड बी मोटिवेटेड. जो भी बच्चा पैदा होता है वो बाई बर्थ ही वो लीडर होता है, लेकिन हमारी समाज की आदत क्या है, जो ही बच्चे ने इनिशिएटिव लेना स्टार्ट किया हम उसको थप्पड़ मारना स्टार्ट करते हैं. हम चाहते हैं ये बॉयलर चूजा बने जो हर बार परमिशन ली. जब बच्चे ने हर बार परमिशन ली तो इसका मतलब आपने उसकी इनिशिएटिव को ख़त्म कर दिया. नेक्स्ट इज डिसेबल्ड चिल्ड्रन आर नॉट लेस क्रिएटिव, दे शुड बी गिवन इक्वल अपॉर्चुनिटीज फॉर डेवलपमेंट. हमारे पास डिसेबल बच्चे होते हैं, जब ये बच्चे सारे मिलजुल के खेलते हैं इनमें कोई बच्चा डिसेबल भी होता है, वो डिसेबल है मगर वो क्रिएटिव भी है. हमें कभी भी उसकी डिसेबिलिटी को नहीं देखना है बल्कि उसकी क्रिएटिविटी को देखना है. ए चाइल्ड्स अर्ली डेवलपमेंट हैज़ एन एनॉर्मस एंड डिसेसिव इन्फ्लुएंस ऑन हिज लेटर लाइफ. देयरफॉर अर्ली चाइल्डहुड एक्सपीरियंस should be in a very conducive environment. Now, we will conclude this. So, teacher and parents should become conscious about the psychology of the kids with respect to their physical needs, aspirations, social relations and values decided by the society at this very stage. So, a teacher should be aware of the physiological, sociological and economical needs of a child. So education should be provided according to his need, interest and abilities. Thank you very much.